आज की बढ़ती हुई समस्याएं सर्दी जुकाम कफ खांसी अस्थमा इत्यादि बढ़ती हुई समस्याएं दोस्तों, इन समस्याओं से हर तीसरा व्यक्ति परेशान है। जैसा कि आपने दोस्तों देखा होगा, छोटे छोटे बच्चों को भी नज़ला जुकाम खांसी बना ही रहता है और सांस लेने में कभी कभी तकलीफ होती है। ऐसी अवस्था में क्या करें दोस्तों? स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल जड़ी बूटी ज्ञान में। दोस्तों मैं वैद्य के.पी. सिंह आपका एक बार फिर से हृदय से अभिनंदन करता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आपने देखा है, कई लोग अस्थमा जैसी गंभीर समस्याओं से परेशान हैं और एलोपैथी की कुछ दवाइयाँ लेते हैं, मगर एलोपैथी से आराम मिलता है लेकिन स्थायी रूप से उनको आराम नहीं मिलता। तो ऐसी अवस्था में क्या करें? कुछ लोग होम्योपैथी का भी सेवन करते हैं। होम्योपैथी के सेवन से भी कुछ लोगों को आराम हो जाता है, कुछ को नहीं हो पाता। अस्थमा का, नज़ला जुकाम खांसी कफ इत्यादि का आयुर्वेद के अंदर बहुत ही सटीक उपचार है। बहुत ही घरेलू कुछ ऐसी औषधियाँ हैं जिनसे यह समस्या बिल्कुल ठीक हो सकती है। तो उनको ठीक करने के लिए हमें क्या करना चाहिए? यदि आपको कफ खांसी और सांस लेने में तकलीफ है दोस्तों, पहले दिन से ही आपको रिजल्ट मिलेगा। सर्दी जुकाम खांसी अस्थमा जैसी गंभीर समस्याओं में आप मेरा जो फॉर्मूला है वो नोट कर सकते हैं। उसको आप लिखिए: मुलेठी 10 ग्राम, पीपली 5 ग्राम, छोटी पीपल जो आती है 5 ग्राम, और सौंठ 5 ग्राम, काली मिर्च 5 ग्राम। इन चारों को कूट कर पीस कर महीन पाउडर बना लें दोस्तों, और इस पाउडर को कपड़े छान कर लें। जब भी आपको कफ खांसी या सांस लेने में तकलीफ, श्वास दोस्तों दो तरह की होती है, एक तो कफ और खांसी दोनों होता है, उसके साथ में श्वास बढ़ती है, अस्थमा होता है, वह होता है कफजन्य अस्थमा। और एक दोस्तों जिसमें सूखी खांसी होती है, कफ नहीं आता, और ऐसी अवस्था में अस्थमा होता है यानी कि श्वास उखड़ता है, उसको पित्तजन्य अस्थमा बोलते हैं। तो जो मैंने आपको औषधि बताई है वह कफजन्य अस्थमा के लिए है, यानी कि खांसी कफ और सांस लेने में तकलीफ है। उस अवस्था में आपको वह औषधि सेवन करना है। कपड़ा छन करके उसको रख लेंगे कांच की बोतल में दोस्तों। आधा ग्राम पाउडर शहद के साथ उसको सेवन करना है, और शहद के साथ मिलाकर उसको चाटना है सुबह खाली पेट, रात को सोते समय। अगर किसी बच्चे को समस्या है तो बच्चे को आधे में से आधा ग्राम दीजिए, और आप देखेंगे दोस्तों को पहले दिन से ही आराम मिलेगा। ऐसे ही कुछ भाई बहनों को इस समय, जैसे सर्दियों का मौसम स्टार्ट होने को होता है, बारिश जाती है तो वायरल इन्फेक्शन फैलता है दोस्तों। जैसा कि आप जानते हैं, टाइफाइड बहुत फैलता है, मलेरिया डेंगू इस तरह के रोग बहुत ज़्यादा फैलते हैं, क्योंकि हमारा वातावरण भी चेंज होता है और मौसम में परिवर्तन होने की वजह से ये सब होता है। तो ऐसी अवस्था में भी दोस्तों बुखार है किसी व्यक्ति को, और बुखार के साथ में यदि उसको कफ खांसी है, सांस लेने में तकलीफ हो रही है, तो डॉक्टरी चिकित्सा के साथ साथ यदि आप इस फॉर्मूले का सेवन करेंगे, शहद के साथ इसका सेवन करेंगे, यदि आपको कफ खांसी है बुखार के साथ, तो आप यदि इसका सेवन करेंगे, मैं ये नहीं कहता कि आप केवल इसी से ठीक होंगे, लेकिन आपको जो भी अपने डॉक्टर से परामर्श करके जो भी दवाइयाँ आप खा रहे हैं, उन दवाइयों के साथ साथ आप इसको भी सेवन करेंगे, तो मात्र 3 से 4 दिन के अंदर ही आपको कफ खांसी में 100% आराम मिलेगा दोस्तों। इतना इफेक्टिव है। और एक अपने भाइयों से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, जिन भाइयों को कफ खांसी की समस्या रहती है, यानी कि परेशान रहते हैं, सुबह उठते ही छींके आना, नाक टपकना, नज़ला होना, नाक से पानी निकलना, ऐसी अवस्था यदि उनको हो जाती है, तो ऐसी अवस्था वाले व्यक्ति भी इसका सेवन करेंगे, लाभ मिलेगा। और भुने हुए चने का सेवन करेंगे, पालक का सेवन ज़्यादा करें ऐसे व्यक्ति, हरी सब्जियों का सेवन ज़्यादा करें, थोड़ा सा योग और प्राणायाम का सहारा लेंगे, तो निसंदेह दोस्तों आपको लाभ होगा ही होगा। दोस्तों, आपको मेरी जानकारी कैसी लगी? मेरी जानकारी यदि आपको अच्छी लगी दोस्तों, तो वीडियो को लाइक शेयर करें, जिससे और भी भाई बहनों को इसके लाभ मिल सके। धन्यवाद।